खेतों की कंडीशन गाइस, खेत तालाब बन चुके हैं। कल रात 11 बजे से पानी जो चालू हुआ, आज दोपहर 3 बजे तक नॉन स्टॉप गिरा, जिसका परिणाम यहाँ पर 3 फुट हाइट है इस धान की, जो कि डूब चुकी है। रोड क्रॉस कर कर पानी जा रहा है नरवा में, पानी ही पानी, पानी ही पानी। ओह।